मैं सूरज ठाकुर, एसलीपीएस वेलनेस का डायरेक्ट सेलर। आज हम लोग आए हुए हैं नर्मदा नगर में सावित्री दुबे मैडम के यहाँ, जिनको एक बहुत शानदार रिजल्ट आया है ओबियोडॉग से, जो हमारा काढ़ा है, जो कि मोटापे को कम करता है, साथ साथ एलर्जी की प्रॉब्लम थी मैडम को। तो आइए जानते हैं मैडम से ही उन्हीं की जुबानी कि मैडम को क्या प्रॉब्लम थी और पहले कहाँ दिखा चुके थे और अभी कैसा महसूस कर रहे हैं। जी मैडम, हमारे व्यूअर्स को बताएं कि आप पहले क्या समस्या थी आपको। सर, मेरे को पहले एलर्जी की प्रॉब्लम थी, जो कि मैंने एलर्जी की बहुत सारी दवाइयाँ खा चुकी और इतनी हेवी टेबलेट ले रही थी जो कि अपने को लीवर और किडनी को इफेक्ट करती है ना। इसके बाद मैंने एक ऐसी कंपनी संस्था से जुड़ी जो कि मेरे को कुछ अलग सा महसूस हुआ। उसमें मैंने एक पहला एलर्जी डॉग लिया। हमको एलर्जी की प्रॉब्लम थी, एलर्जी डॉग लिया। एलर्जी डॉग मैंने कम से कम 4 दिन पिया। 5वें दिन मेरे को थोड़ा उल्टा रिएक्शन लगा, ऐसा लगा कि मेरे को ज़्यादा हो रहा है। तो मैंने नाइट में फिर पी लिया गुनगुने पानी से, तो जो मेरे को एलर्जी बढ़ने वाली थी वो दब गई। अच्छा। उसके बाद मैंने 3 महीने कंटिन्यू एलर्जी डॉग लिया। 3 महीने ये देखिए दोस्तों, ये हमारी एसलीपीएस वेलनेस का एलर्जी डॉग, और इसको 3 महीने लेने से सर मेरे अभी तक कोई एलर्जी की प्रॉब्लम नहीं हुई। हमारी स्किन में भी एलर्जी होती थी जी। और कुछ खाने पीने से, सुबह उठना, मॉर्निंग में फैन की एलर्जी, हाँ। यानी अस्थमा टाइप का मेरा एलर्जी रूट ले रही थी। एलर्जी डॉग मैंने 1 महीना पिया, मेरे को आराम लगा। तो मेरा वेट बहुत ज़्यादा था, 85, 87 की समथिंग रहता मतलब था। वेट कम करने के लिए भी आपने प्रोडक्ट लिए? हाँ सर, मैंने कौन-कौन से वेट प्रोडक्ट लिए कम आपने? करने के लिए प्रोडक्ट लिया। मैंने स्लिम डॉग लिया, स्लिम डॉग और ओबियोडॉग लिया सर, ओबियोडॉग और ग्रीन टी ली एंड ग्रीन टी एक्सट्रैक्ट कैप्सूल। ओके सर। मैंने सुबह शाम गुनगुने पानी में मतलब इसको लिया 15 से 20 ml, और गुनगुने पानी में इसको भी, ये प्रोटीन का मतलब एक ताकत का, भूख भी नहीं लगती थी इससे ज़्यादा, और एक्स्ट्रा चर्बी भी मेरे को कम हुई। ग्रीन टी ले लेती थी सुबह शाम खाना खाने के तो बाद। अभी कितने महीने यूज सर किया मैंने आपने? अभी कम से कम डेढ़ महीना हुआ है अभी। मतलब एक डोज मेरा खत्म हुआ है, ये डबल डोज चालू हो गए हैं। तो 1.5 महीने में कितना आपको वेट लॉस सर हुआ? मेरा 1.5 महीने में पतली लगती थी इससे ज़्यादा, और एक्स्ट्रा चर्बी भी मेरे को कम हुई। ग्रीन टी ले लेती थी सुबह शाम खाना खाने के तो बाद। अभी कितने महीने यूज सर किया मैंने आपने? अभी कम से कम डेढ़ महीना हुआ है अभी। मतलब एक डोज मेरा खत्म हुआ है, ये डबल डोज चालू हो गए हैं। तो 1.5 महीने में कितना आपको वेट लॉस सर हुआ? मेरा 1.5 महीने में 15 से 16 किलो वेट लॉस हुआ है, क्योंकि मैं बहुत भी बढ़िया। 69, कभी प्लस कभी माइनस। और मैं खाने में भी जैसा पहले बोला गया था, खटाई नहीं खाना, जी, तेल जी, नहीं खाना, मतलब ऐसी चीज़ें नहीं खाना। पर क्या है कि अपन इंडियन खाने पीने में बहुत लालची होते हैं, थोड़ा बहुत बीच बीच में खाना भी कर लेते हैं। सही। उसके बाद भी मेरे को ये दवाई का शानदार रिजल्ट मिला सर आपको, जी। और मैं एसलीपीएस को धन्यवाद देती हूँ कि हाँ, मैं एक बात आप बताइए। आप सबसे पहले थोड़ा सा अपने बारे में बताइए, आपका मोबाइल नंबर बताइए हमारे व्यूअर्स को, और नाम बताइए। मेरा नाम श्रीमती सावित्री दुबे है। मैं महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता हूँ, और मैं कुछ 1-2 महीना पहले मैंने एसलीपीएस कंपनी में जो संस्था में ज्वाइन किया, जो मेरे को आयुर्वेदिक दवाई बनाती है। आपका मोबाइल नंबर? मेरा मोबाइल नंबर है 8964053737। तो दोस्तों, ये था हमारा बहुत ही शानदार रिजल्ट, और आप लोग खुद क्रॉस चेक कर सकते हैं। मैडम ने अपना मोबाइल नंबर आपको बताया, मैडम नर्मदा नगर से हैं। तो आप संजीव सर के बारे में और एसलीपीएस वेलनेस के बारे में क्या कहना चाहेंगे? 2 शब्द। सर मैंने एसलीपीएस को बहुत बहुत धन्यवाद, आभार प्रकट करूंगी, क्योंकि संजीव सर एक अमृत तुल्य ये बनाया है। जो भी प्रोडक्ट बना है इसका अमृत तुल्य है मेरे समाज से, क्योंकि कोई भी दवाई है उल्टा रिएक्शन करती है, पर इसका पॉजिटिव रिजल्ट आ रहा है। इसलिए मेरा कहना है कि संजीव सर को बहुत धन्यवाद देना चाहिए। तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ कि सर ये जो दवाई अमृत बना रहे हैं, लोगों को बीमारी और बेरोजगारी दोनों खत्म कर रहे हैं।
इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद संजीव सर को। सर आपको भी तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि आप हमको इसके लिए मार्गदर्शक दिए और हमको इसको यूज करके हमको बहुत अच्छा लगा। तो दोस्तों, जैसा कि देखा आपने, एस्क्लेपियस वेलनेस के काढ़े जो है अमृत से कम नहीं है। इसके लिए हम संजीव सर को और पूरे एस्क्लेपियस वेलनेस टीम को तहे दिल से शुक्रिया करते हैं, धन्यवाद देते हैं। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले नए रिजल्ट के साथ। तब तक के लिए बने रहिए। जय हिंद, जय भारत, जय एस्क्लेपियस। थैंक यू सो मच।